आखिर खर्राटे आते कहाँ से हैं? क्या ये नाक से आते हैं? नहीं, खर्राटे नाक से नहीं आते बल्कि गले के अंदर से आते हैं। जब हम सोते हैं तो गले की मसल रिलैक्स हो जाती है और एयरवे थोड़ा नैरो हो जाता है। अब जब हम नैरो एयरवे से गुजरती है तो गले का मुलायम हिस्सा वाइब्रेट करने लगता है। इसी वाइब्रेशन